अस्सलाम वालेकुम प्यारे व्यूवर्स। तो एक बार फिर आप सबको अपने चैनल में और मेरे विलेज में खुश आमदीद। तो आज हम बनाने जा रहे हैं चने के साग। तो सबसे पहले मैं आपको इसके रेसिपीज़ बताऊं। तो देखिए ये चने लेके आए हम, इसके साथ घी, प्याज, लहसुन, मिर्च और साल्ट। तो इंशाल्लाह इसके चने के साग बन। तो दोस्तों सबसे पहले चने को उबाल लेते हैं। इसमें तकरीबन 4 गिलास पानी डालिए क्योंकि चना सख्त होता है, तो इसको नरम करते हैं। तो 4 गिलास पानी डालते हैं। अगर चना नरम ना हुआ हो तो इसके बाद और पानी डाल सकते हैं। इसके बाद तो और भी रेसिपीज़ आप डालेंगे, लेकिन सबसे पहले आप चने को नरम करेंगे। देखे ये चना उबल रहा है, तो इसके बाद इंशाल्लाह बाकी रेसिपीज़ इसमें शामिल करेंगे। सब चने को अच्छी तरह से उबाल लिया और ये नरम हो गई है। अब इसके लिए दूसरे तड़का बनाते हैं। घी डाल दिया है और इसके बाद प्याज और चीज़ें भी डालेंगे। घी अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसमें प्याज डालेंगे और साथ ही लहसुन भी डालेंगे। 2 प्याज डाल दिए इसमें। अभी ये थोड़ा सा रेड हो जाए तो इसमें लहसुन डालेंगे। तो ये प्याज रेड हो गया, इसमें अभी लहसुन डाला है। लहसुन को छोटा करके इसमें डाला है और सब्ज़ मिर्च भी इसमें डाली है। सब्ज़ मिर्च को भी छोटा करके इसमें डाल दिया है। अब अभी जो साग को बॉयल किया था इसमें डाल रहे हैं। देख के इसको इस तरह डाल देते हैं इसमें। साग काफ़ी नरम है तो इसमें अच्छी तरह से फिर बन जाते हैं। इसको अच्छी तरह से मिक्स किया और अभी इसमें साल्ट डाला है, नमक डाला है। इसमें इसके मुताबिक आप नमक डालेंगे इसमें और इसको मिक्स कर रहे हैं अच्छी तरह से। फिर इसको बंद करेंगे तकरीबन 10 मिनट के लिए। तो ये अच्छी तरह से। तो अब इसमें ये आटा डालेंगे। आटे को अच्छी तरह मिक्स किया है पानी के साथ, तो इसमें डालेंगे। इसका जो फ़ायदा होता है, इसके साथ टेस्ट भी अच्छा हो जाता है और जो सब चने की जो अपनी पानी होती है वो भी इसके साथ खुश्क हो जाती है। तो इसमें डालते हैं। मिक्स करें इसको। देखो इसको अच्छी तरह से मिक्स करें इसके साथ। 5 मिनट के लिए इसको फिर से रखेंगे तो ये अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा और अच्छी तरह से ये चने के साग बन गए। बहुत मज़े के। और देखा है आपने कि ये किस तरह बनाते हैं। बहुत ही आसान तरीका है इसका, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। इसमें आप टमाटर वगैरह कुछ भी नहीं डालते, बस सारा चीज़ें होती है आप इसमें डालते हैं। तो देखें ये बन गए और कितनी जल्दी बन गए। बस चने को उबाल लिया और बाकी चीज़ें तकरीबन इस पर टाइम लगता है। सिर्फ उबालने में टाइम लगता है, बाकी तो किसी चीज़ में भी टाइम नहीं लगता। बहुत ही मज़े के लग रही है, बहुत ही ज़बरदस्त है। तो दोस्तों ये बन गए, चने के साग बन गए और साथ में मकई की रोटी भी बनी है और साथ में देसी घी भी मौजूद है। और खुशदिल खान भी पहुंच गए इधर। बस खुशदिल खान और हम इधर अभी खाएंगे इसको। तो एक बेउर चीज़ है, देसी खाना है। और ये जो मकई की रोटी है इसको हम तो पश्तो में कहते हैं, जो डोडे कहते हैं, उर्दू में क्या कहते होंगे। लेकिन बहुत मज़े की बनी है, देसी खाना। इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे भी है। बहुत ही ज़बरदस्त बना है यह साग। जो है इसका एक अलग टेस्ट है, बहुत ही मज़ा आ रहा है। खुशदिल खान अभी आपको बताएंगे कि किस तरह टेस्ट है। खुशदिल खान गालो तो बोला मजा ऐसा करने ऐसा सादा जबरदस्त खाना। शाबाश खाना। खुशदिल खान भी बहुत इंजॉय कर रहे हैं। तो अगर आप इस तरह मजीद वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और इस वीडियो को लाइक भी करें। खुशदिल खान खुशदिल खान कह रहे हैं कि सबके साथ शेयर भी करें, लाइक भी करें। तो इसके साथ खुदा हाफिज।